हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एंड्रॉयड ऐप इन्फॉर्मेशन यूट्यूब चैनल में। आज हम आपको एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताने जा रहे हैं जिस एप्लीकेशन से आप फुल एचडी वॉलपेपर, रिंगटोन, वीडियो वॉलपेपर, नोटिफिकेशन साउंड डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। सबसे पहले अपना प्ले स्टोर ओपन कीजिए। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद सर्च बार में क्लिक करें। सर्च बार में क्लिक करने से मैंने पहले से सर्च करके रखा हुआ, आप इसे सर्च कर लें। सर्च करने के बाद आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें। इंस्टॉल करने के बाद आओ इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। इस एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आप देखेंगे कि इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। वॉलपेपर पे क्लिक करें। आप देखेंगे कि फुल एचडी वॉलपेपर आ चुके हैं। जैसे आप सिर्फ एनिमल्स या लव वॉलपेपर या गेमिंग या स्पोर्ट्स वॉलपेपर देखना चाहते हैं, सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करें। उसके बाद 3 डॉट पे क्लिक करें। आप देखेंगे वीडियो वॉलपेपर का भी ऑप्शन है, ये आपको बिल्कुल फ्री में डाउनलोड हो जाएंगे। फिर 3 डॉट पे क्लिक करें, रिंगटोन सेलेक्ट आप देखेंगे कि यहाँ पर हर तरह की आईफोन की रिंगटोन, हर तरह की रिंगटोन आपके सामने आ चुकी है बिल्कुल फ्री और कॉस्ट में। नोटिफिकेशन साउंड पे क्लिक करें। आप देख सकते हैं कि हर तरह के नोटिफिकेशन साउंड आ चुके हैं। इसी तरह मेरी वीडियो को देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। धन्यवाद।